सींग में निचले हिस्से में एक कैंसर होता है और उसका कोई इलाज नज़र नहीं आता तो और मुझे याद नहीं कि कैंट में कहीं मैंने पढ़ा था या किसी और जगह कि सुराइनम सींग के कैंसर में मुफीद है तो मैंने सुराइनम की एक हज़ार ताकत दी जो एक हज़ार का मतलब है दो हज़ार सिफ़र फ्रे वो भी लफ्ज़ कोई हिंसा हमारे इल में नहीं है और डॉक्टर साहब ले गए और दूसरे दिन बाशियाँ खिली हुई उन्होंने कहा जी इसको हुआ था इस जानवर को चीम कैंसर इस्टेब्लिश्ड और मैंने दिया वो ठीक होना शुरू हो गया और हफ्ते के अंदर अंदर वो बिल्कुल ठीक और नॉर्मल हो गया फिर मैंने और भी बहुत से मरीजों पर इसको इस्तेमाल किया डॉक्टर साहब ने भी बाकायदा लिए दवा अपने पास रख ली थी अब उनका तजर्बा बताएगा कि किन कितने हिस्से में नाकामी हुई ये भी नोट करना चाहिए बाद होम्योपैथ एक किस्म के पेशावर इश्तहारी बन जाते हैं जो उनको कामयाबी दिखाई दे दे वो बोलते रहते हैं उसके मतलब और जो नाकामियाँ वो छुपा के बैठ जाते हैं जिस तरह पेशावर फीदरी होते उनके बाद होते हैं दलाल उनसे कोई कोई कबूल दुआ हो जाए तो वो उसका जिक्र लिए बैठते हैं जहाँ ना हो सके उसको नज़रअंदाज कर देते हैं तो खुदा तला के मामला में हक़ के अंदर रहना चाहिए और साइंसी तरक्की तभी हो सकती है अगर अपने तजारब में कामयाबियों के साथ नाकामियों का भी रिकॉर्ड रखा जाए